देखते हैं थोड़ा मैडम क्या कर रही है। क्या कर रहे हैं जी? आटा सान रहे हैं। सनने आता है आपको? ये क्या है फिर? नहीं आता है। तो खाना क्या क्या बना रहे हैं? अभी तो फिलहाल रोटी बना रहे हैं और क्या? सब्जी का भी प्लान नहीं है। तो फिर कैसे होगा तो? दीदी बनाएगी सब्जी और हम बनाएंगे रोटी। हम्म, हाँ, आपको अब रोटी बना के बनाएंगे। अच्छा। फाइनली बन गया गाइस।